बहुत लोग सोच सकते हैं कि ये तो एक ब्लॉगिंग चैनल है, तो इसमें रिव्यूइंग और अनबॉक्सिंग क्यों किया जा रहा है। गाइस, मेरा थिंकिंग ऐसा है कि मैं डे टू डे लाइफ में जो चीज़ यूज़ करूँगा और अगर वो अच्छा होगा तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा और आप लोगों को भी रिकमेंड करूँगा। तो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल शाफी ब्लॉग। आई होप यू गाइस आर एब्सोल्युटली फिट एंड फाइन। तो गाइस, आज हम इस बोया बाय M1 माइक का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो गाइस, चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका माइक टेस्ट, साउंड टेस्ट सब करने वाले हैं। और मैं जो अभी माइक यूज़ कर रहा हूँ इसके साथ भी मैं इसका कंपेयर करने वाला हूँ। तो गाइस, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं ये रहा मेरा अमेज़ोन से मैंने मंगवाया था। मैंने पहले ही इसको मतलब खोल के रखा है। तो इसको साइड में रखते हैं अभी और डायरेक्ट माइक को अनबॉक्सिंग करते हैं। आप लोग देखिए, ये बोया का BY-M1 माइक है। इधर में इसका स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और गाइस, आप लोग इधर में जो देख रहे हैं ये प्राइस ओरिजिनल प्राइस नहीं है, मुझे बहुत ही कम दाम में मिला। तो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना और मैं इसका प्राइस भी आखिर में बता दूंगा। तो गाइस, चलिए फटाफट से इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो गाइस, ये रहा ये वारंटी कार्ड है और ये रहा बोया का यूज़र मैनुअल्स, जो कोई नहीं पढ़ते तो मैं इसको भी साइड में रख देता हूँ। और ये रहा वो मेन चीज़, बोया का BY-M1 माइक है। इसका पोच जो दिया है मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है इसका पोच देख के। और इसमें देखते हैं, ये रहा बोया का माइक, ये आप लोग देख सकते हैं। इधर ये कैमरा मोड है, ऑन ऑफ, स्मार्टफोन मोड सब दिया गया है। और जो ओरिजिनल माइक है वो ये है, आप लोग देख सकते हैं, ये माइक है। तो इसका पिन भी चेक करते हैं और इसका पिन भी 3.5 mm जो मोबाइल में लगेगा वो पिन है। तो और देखते हैं पाउच के अंदर में क्या दिया गया है, और कुछ नहीं है। और ये रहा एक जिसके अंदर 1-2 एसेसरीज है, तो उसको भी हम लोग खोल लेते हैं पहले। तो वो ये बैटरी में ऑपरेट होता है, एक छोटा सा बैटरी लगता है, वो बैटरी भी हम लोगों को दिया गया है। और ये यूज़ करता है जो बड़ा फंक्शन में यूज़ करने के लिए ये दिया गया है। और ये रहा उसका नॉइज़ कैंसलेशन के लिए लगाने के लिए दिया है। और ये रहा पिन। तो गाइस, चलिए जल्दी से इसको सेटअप कर लेते हैं। तो गाइस, ये इस तरह से इधर में लग जाएगा आसानी से। और गाइस, इसका वायर बहुत ही लंबा है। मैंने अमेज़न के स्पेसिफिकेशन में देखा था कि ये 20 मीटर तक लंबा है। तो गाइस, ये रहा वो पिन, इसको भी लगा लेते हैं। तो गाइस, ये रहा पिन। इसका पिन बहुत ही मज़ेदार है, मेरा पहला वाला माइक के जैसा नहीं है, बहुत ही लूज़ है इसका। तो गाइस, ये इस तरह से ये इस वाले पोजीशन में लग जाएगा ये। और आप लोग एक साउंड सुनने के मतलब लगने के बाद एक साउंड आ जाएगा। और शायद इसको खोलना पड़ेगा, इसको बैटरी को इंसर्ट करने के लिए। हाँ गाइस, इधर में आप लोग देख सकते हैं इसका बैटरी लगेगा। ये रहा वो बैटरी। तो अभी मुझे भी पता नहीं किस साइड से लगता है, शायद इस साइड ही राइट पोजीशन होगा। तो चलिए चेक करते हैं, चेक करने के बाद तो पता ही चल जाएगा। तो गाइस, मैंने बैटरी को इंसर्ट कर दिया, अभी इसको जल्दी से लगाते हैं। और ये टाइट हो चुका है। तो पहले मैं इस वाले वायर को खोलूँगा क्योंकि ये मुझे लंबा चाहिए। ऐसे तो इधर देख सकते हैं, इधर बंधा हुआ है, बहुत ही लंबा वायर है। तो अभी माइक टेस्टिंग भी हम लोग करेंगे, इसका माइक टेस्टिंग भी हम लोग करते हैं।
तो गाइस ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये मुझे कितना में मिला है। गाइस मुझे ये मिला है 949 रुपीज़ में। मतलब आप लोग सोच सकते हैं कि इधर में लिखा हुआ है कितना, आप लोग देख सकते हैं ये कितना लिखा हुआ है, और मुझे मिला सिर्फ 949 रुपीज़ में। और गाइस इधर में एक चीज़ दिया, मुझे भी नहीं पता क्या है, मतलब ये कोड को स्कैन करना पड़ता है, तो मैंने भी किया था। इस कोड को स्कैन करके, ये वाला एक कोड है, मतलब बार कोड को स्कैन करके ये कोड मारना पड़ता है। मारने से मतलब ये दिखाता है कि ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है, तो वो भी आप लोग पता लगा सकते हैं। तो गाइस अभी डायरेक्ट हम लोग इसका माइक टेस्ट कर मतलब साउंड टेस्ट करते हैं, कैसा होता है इसका साउंड, हम लोग सुनाते हैं आपको। तो गाइस आप लोगों ने अनबॉक्सिंग को देखा, और अभी जो शूट हो रहा है ये बोया का माइक से ही शूट हो रहा है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि साउंड क्वालिटी का मतलब कितना डिफरेंस होता है। मैंने पहला वाला माइक जो 200 रुपये का था और ये अराउंड 950 रुपीज़ का है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि इसका डिफरेंस कितना है। गाइस मैं और एक बार उस माइक में शिफ्ट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि उसका साउंड भी कैसा था। तो गाइस अभी आप लोग जो सुन रहे हैं ये मेरा पहला वाला माइक में जो पहले से यूज़ करता हूँ उस माइक से सुन रहे हैं। तो गाइस आप लोग साउंड डिफरेंस आप लोगों को दिख ही रहा है और आप लोगों को पता भी चल रहा है। तो इस कमेंट सेक्शन में बताना कौन सा साउंड अच्छा है। ऑब्वियसली बोया BY M1 माइक का ही अच्छा होगा, बट फिर भी आपको कौन सा अच्छा लगा, और दोनों का प्राइस में भी ह्यूज डिफरेंस है। तो गाइस अभी जो आप लोग साउंड सुन रहे हैं ये मेरा स्मार्टफोन का इनबिल्ट माइक जो है उसमें से ही हो रहा है। मैंने तार को निकाल दिया है, वायर को निकाल दिया, जो अभी मतलब मैंने तीनों को ही दिखा दिया। तो आप लोग मतलब डिफरेंस तो अच्छा तरीके से आप लोगों को पता चल ही गया होगा, बहुत ही अच्छा से पता चल गया होगा कि डिफरेंस कितना आ रहा है तीनों में। और गाइस बोया का माइक आप लोग कैमरा में भी यूज़ कर सकते हैं, DSLR में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इधर में आप लोग देख सकते हैं कि एक दिया हुआ है कैमरा, एक दिया हुआ है स्मार्टफोन। तो गाइस मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ कि DSLR में या किसी भी कैमरा में कैसे लगाया जाता है। तो गाइस ये रहा मेरे पास जो DSLR है। तो इसमें किसी किसी का ऐसा कवर होता है, किसी का नहीं होता है, तो मेरा है। तो इसमें आपको 3.5 mm का एक जैक का मिलेगा इधर में, तो उसमें से आप लगा के, और आपको ये स्विच जो है आपको ये कैमरा मोड में करना पड़ेगा, तभी आपका साउंड क्वालिटी अच्छा आएगा। तो गाइस होप आपको समझ में आ गया होगा। तो गाइस मैंने फिर से बोया माइक में शिफ्ट कर दिया है। तो गाइस होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको तीनों का डिफरेंस अच्छे तरीके से पता चल गया होगा। तो गाइस आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और गाइस अगर आपने यहाँ तक का वीडियो देख ही लिया तो लाइक का बटन प्रेस करके जाना। तो गाइस आज के लिए इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे फिट, जय हिंद।